ये है उटार फूल। उसमें थोड़ा सा जीरा, लहसुन, प्याज, टमाटर, आलू, क्योंकि फूल थोड़ा सा है इसलिए। उसके बाद देख सकते हैं प्रोसेस कैसे डाले हैं। अपने अनुसार सब चीज़ डालिएगा और स्वाद अनुसार नमक, टमाटर पकने के बाद ऐसे निचोड़ के डालिएगा, क्योंकि थोड़ा सा कड़वा लगता है फूल। उसके बाद आलू